क्या है ये? नीलर। नीलर म्हणजे स्टीमर। जैसे बच्चों लोग को कफ होता है, सर्दी होता है, खांसी होता है, हम क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं स्टीम देने के लिए। ये घर में आप स्टीम ले सकते हो। इसको करना क्या रहता है, मिनिमम से मैक्सिमम तलक पानी डालो। मिनिमम तलब पानी डालो। घर में 4 से 5 जन स्टीम लोगे तो मैक्सिमम तलब पानी आता है, तो इसको बंद करना रहता है। करना क्या, इसको ओपन करो, इसके अंदर पानी डाल दो। या घर में सर्दी कफ है तो इसके अंदर नीलगिरी का 1 ड्रॉप डालना है, और घर में सब लोग स्टीम लो, जैसा कफ सर्दी के लिए। अभी होता क्या है, जैसे कोरोना में हम गर्म पानी का भाप लेते, पीने का पानी इसके अंदर डाल दो और घर के सारे जन इसमें स्टीम ले सकते हो। मेडिकल में या ऑनलाइन चेक करो, ये सब जगह पे 250 का है, यहाँ पे आपको 150 में आएगा।